पेपर में 2 क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन लिटरेचर का सवाल ये है, नेकलेस का कोई भी क्वेश्चन है यार लिटरेचर का, आंटी जी के नेकलेस ने उसके जीवन कैसे बदल दिया। इसका आंसर आता है आपको? सोचना तो कुछ नहीं है ना, आपने याद किया हुआ है। अच्छा, राइटिंग सेक्शन में क्वेश्चन आया, क्या क्वेश्चन आया? अंधेरी रात थी, चू चू की आवाज आ रही थी। कोई भी आवाज आ रही थी। मैंने कह रहा चू चू में मजा नहीं आया, बताओ कौन सी आवाज में मजा आएगा? क्या राइटिंग सेक्शन में आपको सोच के लिखना है या ऐसा कुछ आपके साथ हुआ है? मैं तो वही लिखता हूँ जो परसों मेरे साथ हुआ था। मैं भी जा रहा था, चू चू की आवाज आ रही थी। आपको सोच के लिखना है। शुरुआत में हमारा माइंड एकदम फ्रेश होता है और वही समय क्या करने का? राइटिंग सेक्शन करने का, क्योंकि लास्ट के आधे घंटे में टीचर बार बार बोल रहा है 30 मिनट बचे, 29 बचे, 28 बचे हैं, मर रहे हो तुम, फेल हो रहे हो तुम। मम्मी की कसमें याद आ रही हैं आपको, पापा की दुआएं याद आ रही हैं। Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.